बन जा सिम सेम। देखो बना के नहीं। डायलॉग एक है मगर अनेक प्रॉब्लम के सॉल्यूशन को कर देता है ये सॉल्व। डिस्प्ले वही है, डिस्प्ले चेंज नहीं हुआ है। 14 प्रो मैक्स से डिस्प्ले ग्रीन है। कॉमन प्रॉब्लम आती है 13 प्रो मैक्स से लेकर 17 प्रो मैक्स तक डिस्प्ले ग्रीन हो जाते हैं। हम उसी डिस्प्ले को रिपेयर करते हैं, कस्टमर के सामने करते हैं रिपेयर। डेटा वगैरह सेव रहता है, फिनिशिंग भी एकदम परफेक्ट रहती है। अगर ऐसा प्रॉब्लम आपके मोबाइल में आता है तो वही डायलॉग से हम आपके भी मोबाइल को रिपेयर करेंगे।